बैठ जाओ भाई। તમે પરકોટામાં તઈએ ને સા આવી जाओ। आजो बैठ जाओ, नीचे बैठ जाओ। आप लोग भी आ जाओ। यहाँ साइड में कोई पानी वानी सब पीना बंद कर दो। बहुत पी लिया पानी भी। वहाँ ऐसे परकोटे पर नहीं बैठना है, यही ऐसे झाड़ियों के नीचे बैठ बैठ करके हम लोग